इससे पता चलता है कि हमारे छोटे छोटे काम धरती के लिए बहुत बड़ा जख्म बन जाते हैं। प्लास्टिक को सड़ने में लगते हैं 450 साल और कांच को 4000 साल, और हम इन्हें रोज इस्तेमाल करके फेंक देते हैं बिना सोचे। एक छोटी बैटरी अगर जमीन में फेंकी जाए तो वो 1 लाख लीटर पानी को जहरीला बना सकती है। सिर्फ एक बैटरी, इतना बड़ा नुकसान। एक कॉटन टी शर्ट बनाने में लगता है 2700 लीटर पानी, जो एक इंसान 2 साल तक पी सकता है। फैशन भी अब धरती को मार रहा है। एक कार हर साल हवा में छोड़ती है 4.6 टन कार्बन डाइऑक्साइड, और दुनिया में है 140 करोड़ से ज्यादा वाहन। हर सांस में घुल रहा है जहर। हर छोटी चीज या तो नेचर को बचाती है या उसे खत्म करती है। रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल, आपका एक स्टेप धरती के लिए एक नई उम्मीद हो सकता है।